अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मी गनवा अलीना। आई होप आप सब खैर खैरियत से होंगे। खैर आज के दिन वॉइस ओवर करना मेरे लिए थोड़ा मुश्किल हो रहा है क्योंकि मुझे लगी हुई है हिचकियाँ। पता नहीं क्यों सुबह से हिचकियाँ लगी हुई। जीबीटी बाबा जी से पूछा तो उन्होंने कहा कि हिचकियाँ ओवर ईटिंग की वजह से लगती है या अगर मौसम चेंज हो रहा हो, गर्मियाँ हो रही हो तब लगती है। और मुझे लगता है मुझे गर्मियों की वजह से हिचकियाँ लगी। बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रही है वॉइस ओवर करने में, लेकिन मैं करूंगी क्योंकि मैंने कल भी व्लॉग अपलोड नहीं किया था और आज भी बहुत टाइम हो गया। पहले हम लोग इतनी गर्मियों से तंग थे कि अब तो लोड शेडिंग भी स्टार्ट हो गई है। पोस्ट मैंने पढ़ी थी जो कि बहुत मजेदार थी। शाम 7 बजे बिजली बंद, 8 बजे कारोबार बंद, 9 बजे गैस और बिजली दोनों बंद, 10 बजे शादी हॉल बंद और आवाम घरों में बंद। पाकिस्तान तरक्की की राह पर गामजन ऊंची उड़ाने भर रहा है। ये तो पाकिस्तान का हाल है। पाकिस्तान के हाल को साइड पे रखते हैं तो यहाँ पे मैं एक एक्सपेरिमेंट करी। खैर फर्स्ट टाइम तो नहीं, मैं पहले भी ये बना चुकी हूँ, बहुत टेस्टी बनी थी। ज्यादातर लोगों का फर्स्ट ट्राई खराब होता है, लेकिन मेरा फर्स्ट ट्राई बहुत अच्छा था। उसके बाद जब सबको अच्छा लगा तो दोबारा मेरे से सेम वैसी डिम को नहीं बनी। मैं चाहती थी मैं आप लोगों से गेस करवाऊं कि क्या बना हुआ है। खैर मैं स्ट्रीक बना रही थी तो मैंने ये पढ़ा, नॉट रिमूव दिस कवर। मैं नई नई चीजें ऐसे एक्सप्लोर करी हूँ जैसे मैं इस घर में पहली दफा। लाइट फिर चली गई और मेरे घर वालों ने मेरे झूले को सजाया। मैंने वीडियो बनाने का सोचा तो कैमरे की साइड से हुक टूट गई और मैं किसी काम का सोचूं और वो खराब ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। यहाँ पे मैं मार्कर्स ढूंढ रही थी जो कि मैंने अलमारी में छुपाए हुए थे। अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।